तो ये रहा हमारा पूरा सिस्टम डेस्कटॉप, जो कि मेरे को बहुत ही सस्ता पड़ा है। ये मेरे को कम से कम 10,000 में पूरा सेटअप पड़ा है दोस्तों। तो ये LED 20 इंच का है। कीबोर्ड भी फॉन्टेक का है। कीबोर्ड ज़्यादा उतना बड़ा है नहीं, ठीक ठाक है। माउस भी ठीक है। ये CPU है, तो CPU में मेरे को i3 इंटेल का 3rd जनरेशन का प्रोसेसर दिया है। और इसमें 4 GB रैम। 8 GB रैम को बोल रहा था तो बोला 500 रुपये अलग से लगेगा। मेरे पास था नहीं तो मैंने बोला अभी रहने दो, इतना ही चलेगा।